सो हेलो वेलकम बैक फ्रेंड्स, और मैं लेके आ गई हूँ आपके लिए एक और अमेजिंग सी वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिटेल साउंड टेस्ट करने वाले हैं बोट स्टोन 350 ब्लूटूथ स्पीकर का। तो चलिए जल्दी से हम वीडियो करते हैं स्टार्ट और करते हैं इसका डिटेल साउंड टेस्ट। I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. सो फ्रेंड्स, आपको इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और इससे पहले मैंने एक इसकी अनबॉक्सिंग और डिटेल रिव्यू वीडियो अपने चैनल पर बनाई है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे एक ऐसी ही अमेजिंग वीडियो में।